आज हम आपको घर के बेसिक मसालों का इस्तेमाल करके बनाना सिखाएंगे बहुत ज़बरदस्त सा ढाबा स्टाइल भिंडी चिकन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाह मोहम्मद रफ़ी और आप देख रहे हैं फूड सीक्रेट रेसिपी यूट्यूब चैनल। तो आज हमारे किचन में बना है बहुत ही ज़बरदस्त सा ढाबा स्टाइल भिंडी चिकन। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह कितना ज़बरदस्त हमारा ढाबा स्टाइल भिंडी चिकन बन के तैयार हो गया है। यकीन माने मेरी रेसिपी देख के बनाएंगे भिंडी चिकन तो बार बार बनाएंगे। इतनी ज़बरदस्त इतनी आसान रेसिपी है, तो बगैर स्किप किए आपने ये पूरी वीडियो देखनी है। तो अगर आपको जो मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है फूड सीक्रेट रेसिपी। और साथ में नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि मिल सके आपको मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो आइए फिर देखते हैं आज की बहुत ज़बरदस्त सी ढाबा स्टाइल भिंडी चिकन की रेसिपी। तो आइए अल्लाह पाक के नाम से आज की बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी शुरू करते हैं। बहुत ज़बरदस्त सा ढाबा स्टाइल आपको भिंडी चिकन बनाना सिखाएंगे। तो कढ़ाई मैंने चूल्हे के ऊपर रख दिया, फ्लेम बंद है। कढ़ाई के अंदर सबसे पहले शामिल कर देंगे ड्रम स्टिक 1 किलो। 1 किलो मैंने ड्रम स्टिक लिए थे, इनको अच्छी तरह धो लिया था। धोने के बाद स्ट्रेनर में रख दिया था ताकि इनका एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल निकल जाए। ड्रम स्टिक के ऊपर आपने इस तरह दो दो डीप कट लगा लेने हैं। कट लगाना बहुत ज़रूरी है, अंदर तक कुक हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह आपने कट लगा लेने हैं। ड्रम स्टिक के अंदर शामिल कर देंगे 2 दालचीनी की स्टिक, 1 तेज़पत्ता शामिल करेंगे, 1 बादियान का फूल शामिल करेंगे, 1 टीस्पून ज़ीरा, 2 बड़ी इलायची शामिल करेंगे छोटे साइज़ की, 1 टेबलस्पून भर के शामिल करेंगे नमक, 1 कप शामिल करेंगे कुकिंग ऑयल। और ड्रम स्टिक के अंदर जो हमने मसाले को ब्लेंड करके शामिल करना है उसको आपको बताते हैं। देखिए ये सारे मसाले को आपने ब्लेंडर के अंदर डाल के स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। अगर आप प्याज लेंगे तो 2 बड़े साइज़ के आपने ले लेने हैं, मेरे पास छोटे साइज़ के थे। आधा कप अदरक ली है, 1 गट्ठी लहसुन की ली है, 5 से 7 छोटी वाली तेज़ वाली मैंने हरी मिर्च ली है। ये थोड़ी सी तीखी होती है। इस सारी चीज़ों को आपने ब्लेंडर के अंदर डालना है और स्मूथ सा इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। तो बना लेते हैं इसका पेस्ट। तो देखिए सारी चीज़ों का मैंने पेस्ट बना लिया था। आप सोच रहे होंगे कि रफ़ी भाई ने ये क्या कर दिया, ड्रम स्टिक कच्ची है और कच्चा मसाला इसके अंदर शामिल कर दिया है। यकीन माने कभी कच्चे मसाले के साथ ड्रम स्टिक को भून के देखिएगा, बहुत ज़बरदस्त सा फ्लेवर आएगा। बहुत सारे दोस्तों की, बहुत सारे व्यूवर्स की शिकायत आती है कि रफ़ी भाई जब हम ड्रम स्टिक बनाते हैं अंदर से ब्लेंड निकलता है, स्मेल आती है, दिल नहीं करता खाने का। यकीन माने इस तरह आप ड्रम स्टिक को भूनेंगे अंदर से स्मेल भी नहीं आएगी और बिल्कुल ब्लड भी नहीं निकलेगा। बस आपने अब क्या करना है कि फ्लेम आपने हाई कर देनी है और हाई फ्लेम के ऊपर आपने ड्रम स्टिक को अच्छी तरह भूनना है जब तक कि ये लाइट से गोल्डन ना हो जाए और सारा मसाला भी गोल्डन ना हो जाए। आपने छोड़ना नहीं है, 10 से 12 मिनट के लिए आपने इनको हाई फ्लेम के ऊपर भूनना है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह 10 मिनट बाद। देखिए 10 मिनट के लिए मैंने हाई फ्लेम के ऊपर ड्रम स्टिक को कच्चे मसाले के साथ भून लिया। कितना ज़बरदस्त सा मसाला भी भुन गया है और कितने ज़बरदस्त से ड्रम स्टिक भी गोल्डन हो गए हैं। तो देखा आपने कितना ज़बरदस्त सा ड्रम स्टिक के ऊपर कलर आ गया है और मसाला भी हमारा अच्छी तरह भुन गया है। अब इसकी फ्लेम कर देंगे बंद, इसके अंदर शामिल करेंगे मसाले। फ्लेम बंद करने के बाद इसके अंदर शामिल कर देंगे आधा कप फिटी हुई दही। दही को अच्छी तरह आपने फेंट के शामिल करना है। दही शामिल करने के बाद इसके अंदर शामिल कर देंगे 4 टेबलस्पून भर के टमाटो पेस्ट। इस रेसिपी के अंदर टमाटर नहीं है। 1 टेबलस्पून शामिल करेंगे लाल मिर्च का पाउडर, 1 टेबलस्पून कुटी हुई मिर्चें, 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और 1 टीस्पून शामिल करेंगे गरम मसाले का पाउडर। ये मेरा खुद का बना हुआ है। 2 अदद शामिल करेंगे चिकन क्यूब्स। ड्रम स्टिक के अंदर नमक हमने पहले ही शामिल कर दिया था भूनते वक्त। और हमने इसके अंदर शामिल करनी है भिंडी। नमक हमारा बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, चिकन क्यूब्स के अंदर भी नमक होता है। अब आपने इसको करना है अच्छी तरह मिक्स और इसके अंदर शामिल करेंगे पानी। पानी इसके अंदर शामिल कर देना है आपने 3 कप भर के। 3 कप भर के मैंने इसके अंदर पानी शामिल कर दिया है। अब आपने इसको ऊपर से कवर करके छोड़ देना है 15 मिनट के लिए स्लो फ्लेम के ऊपर। तो ये देखिए अच्छी तरह मैंने मिक्स कर दिया। अब आपने इसको ऊपर से कवर कर देना है 15 मिनट के लिए। इसको रख देते हैं दूसरी तरफ, तो भिंडी को इतनी देर में फ्राई कर लेते हैं। तो ड्रम स्टिक को मैंने रख दिया स्लो फ्लेम के ऊपर 15 मिनट के लिए दूसरे चूल्हे के ऊपर। तो भिंडी फ्राई करने के लिए कढ़ाई के अंदर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रखा हुआ था मीडियम फ्लेम के ऊपर। इसके अंदर शामिल कर देंगे भिंडी 1 किलो। मीडियम फ्लेम के ऊपर आपने ऑयल को गर्म करना है, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करनी वरना भिंडी जल जाएगी।
इसके अंदर शामिल कर देंगे भिंडी। भिंडी मैंने ली थी 1 किलो, अच्छी तरह धो लिया था। धोने के बाद मैंने इसको थोड़ा सा लंबाई में काट लिया है। भिंडी को आपने चलाते जाना है और 3 से 4 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर आपने इसको फ्राई कर लेना है। ज़्यादा आपने भिंडी को फ्राई नहीं करना, छोड़ना नहीं है, वरना एक तरफ से काली हो जाएगी और दूसरी तरफ से भिंडी आपकी बिल्कुल फ्राई नहीं होगी। इस बात का आपने ख्याल रखना है। तो देखिए भिंडी को हमने 3 से 4 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर फ्राई कर लिया है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि भिंडी को जला देते हैं। आपने भिंडी को जलाना नहीं है, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना, वरना भिंडी का असर ज़ायका ख़त्म हो जाता है। इस बात का आपने ख्याल रखना है। तो भिंडी को निकाल लेते हैं, इसको रख देते हैं दूसरी तरफ। तो ड्रम स्टिक को लेके आते हैं। 15 मिनट के लिए ड्रम स्टिक को भी ऊपर से कवर करके छोड़ दिया था। देखिए कितनी ज़बरदस्त सी भिंडी फ्राई हो गई है। तो अब इसको निकाल के दूसरी तरफ रख रहे हैं। तो देखिए 15 मिनट हो गए हैं। 15 मिनट के लिए ड्रम स्टिक को पानी शामिल करके छोड़ दिया था। बहुत ज़बरदस्त से ड्रम स्टिक कुक हो गया है। सबसे पहले आपने ड्रम स्टिक को अच्छी तरह कुक कर लेना है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त सा ड्रम स्टिक का कलर आ गया है। 15 मिनट के लिए मैंने स्लो फ्लेम के ऊपर छोड़ दिया था। ड्रम स्टिक को अच्छी तरह कुक करने के बाद फिर आपने इसके अंदर शामिल करनी है भिंडी। भिंडी को पहले आपने बिल्कुल शामिल नहीं करना, भिंडी टूट जाएगी, बिल्कुल आपका सालन ख़राब हो जाएगा। अब इसके अंदर शामिल कर देते हैं भिंडी जो हमने फ्राई करके रखी हुई थी। थोड़ा सा कटा हुआ धनिया शामिल करेंगे और हल्के हाथ से आपने भिंडी को ड्रम स्टिक के अंदर मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आपने फ्लेम कर देनी है स्लो, और स्लो फ्लेम के ऊपर आपने इसको छोड़ देना है 3 से 4 मिनट के लिए। भिंडी के अंदर बहुत ज़बरदस्त सा सालन का फ्लेवर आ जाएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह 3 से 4 मिनट बाद। देखिए 3 से 4 मिनट हो गए हैं। भिंडी शामिल करने के बाद मैंने स्लो फ्लेम के ऊपर इसको छोड़ दिया था। अब मैंने इसकी फ्लेम बंद कर दिया। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितनी ज़बरदस्त हमारी ढाबा स्टाइल भिंडी चिकन बन के तैयार हो गई है। देखिए कितनी ज़बरदस्त सी इसकी लुक आई है। घर की बनी रोटी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ बहुत मज़े का ये सालन लगता है। ज़रूर बनाइएगा। बना के मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा कि ये वाली रेसिपी आपको कैसी लगी। तो अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे, इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है फूड सीक्रेट रेसिपी, और साथ में नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि मिल सके आपको मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें, इसकी वजह से मेरी हौसला अफजाई होती है। और मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। ज़रूर बनाइएगा, यकीन माने बहुत ही मज़ेदार सी ये भिंडी चिकन बनी थी ढाबा स्टाइल।